رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المسلمين لا سيما بقية الله الأعظم في الأرضين بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَأَحْلَلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي قَالَ اللَّهُ الْحَكِيمُ فِي كِتَابِهِ الْكَرِيمِ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَلْتَنظُرْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ يَدَاهُ لَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ صلوات پڑھیں محمد وعلی اللهم صل على محمد وعلى محمد سورہ حشر کی 18ویں آیہ کریمہ ارشاد ہو رہا ہے اے ایمان لانے والو کل اس چیز کی طرف متوجہ ہو جاؤ کہ جسے تم آنے والی آخرت میں اپنی کھیتی کی طور پر دیکھنے والے ہو لا تکونوا کالذین نسوا اللہ فانساہم انفسہم ایسے لوگوں کی طرح نہ ہو جانا کہ جنہوں نے خدا کو بھلا دیا اور نتیجے میں خدا نے ان کو اپنے آپ سے بھلا دیا۔ اس آیہ کریمہ کے ذیل میں جو سلسلہ گفتگو آج سے قائم ہوگا اس کا عنوان انسان کی پریشانیاں اور اس کا راہ حل۔ اگر ہم غور کریں تو یہ نظر آئے گا کہ آج دنیا میں کوئی بھی انسان ایسا نہیں کہ جو کسی پریشانی سے نہ جوجھ رہا ہو۔ کسی کا بزنس ٹھپ ہو رہا ہے، اس کی پریشانی ہے، کوئی بیماری سے جوجھ رہا ہے، کسی کو کچھ دوسرے گھریلو مسائل ہیں، اور کسی کے ساتھ بچوں کی تعلیم کا مسئلہ ہے، ہر ایک اس دنیا میں پریشان نظر آتا ہے۔ اور اگر انسان غور کرے ان تمام پریشانیوں میں متوجہ ہوتا ہے کہ بار بار ہر مصیبت میں، ہر پریشانی میں کوئی ایک ایسی ذات ہے کہ جو اس سے خطاب کرتی ہے اور اس کی پریشانی میں اس کے لیے سہارا بنتی ہے۔ لیکن ایک منزل وہ آتی ہے کہ جب انسان اس مرحلے پر پہنچتا ہے جب اپنے آپ کو کھو دیتا ہے، ایک ایسا انسان جو اپنے آپ کو گم کر دے، اپنے آپ کو کھو دے، اسے اپنے وجود کا پتہ نہیں ہے، اسے یہ معلوم نہیں کہ وہ کیا ہے، اسے نہیں معلوم اسے کہاں جانا ہے، اسے نہیں معلوم وہ کس جگہ پہ رہ رہا ہے، نتیجہ یہ ہے کہ اب اس سے بڑی پریشانی اور کوئی نہیں ہو سکتی ہے۔ کسی انسان کے لیے ایک بہت بڑی بات ہے، سامنے کی چیز ہے۔ آپ یہاں سے کسی منزل پر پہنچنا چاہتے ہیں، مثلا وی ٹی جانا چاہتے ہیں، تو اسی وقت پہنچ سکتے ہیں جب آپ کا ذہن اپنی جگہ پر صحیح سے کام کر رہا ہو۔ آپ جائیں گے، آپ ٹکٹ لیں گے، مثلا ٹرین سے جانا ہے تو ٹکٹ لیں گے، ٹرین میں بیٹھیں گے، آپ کو معلوم ہے کہ کون سی ٹرین کس طرف جا رہی ہے، آپ جگہ آپ کو معلوم ہے، وہاں پر پہنچ جائیں گے ٹکٹ لے کر۔ لیکن اگر کسی منزل پر ایسا ہو جائے کہ انسان یادداشت اپنی کھو بیٹھے، گھر سے باہر نکلے گا اسے نہیں پتا کہ اسے کہاں جانا ہے، بھٹک رہا ہے، ایک منزل ایسی آتی ہے کہ قرآن کریم بیان کر رہا ہے لا تکونوا کالذین نسوا اللہ، ایسے لوگوں کی طرح ہرگز نہ ہو جانا کہ جنہوں نے خدا کو بھلا دیا۔
فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ, اگر اس منزل پر تم پہنچ گئے کہ تم نے خدا کو بھلا دیا تو جان لو کہ پھر خدا بھی تمہیں بھلا دے گا. اور جب خدا بھلا دے گا تو اب زندگی میں کوئی چارہ کار نہیں ہے, کوئی تدبیر نہیں ہے. جو ہمارا یہ عنوان ہے کہ انسانی پریشانیاں اور اس کا حل, ذرا سا آپ غور کریں تو آپ پائیں گے کہ کوئی انسان کسی بھی مرحلے پر زندگی کے پہنچ چکا ہو وہ اپنے آپ سے راضی نظر نہیں آئے گا. ہر انسان ایک سکون کی تلاش میں ہے, ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ اسے ایک مطمئن سا احساس ہو, اسے ایک سکون کا احساس ہو, اسے لگے کہ وہ اپنی زندگی سے راضی ہے. لیکن زندگی کے کسی بھی مرحلے میں ناکام سے ناکام انسان جو ایک ناکے پر بیٹھ کر نکڑ پر مثلا جوتا ٹاک رہا ہے, اس سے لے کر ملیارڈر ملینر تک ہر ایک کی الگ الگ پریشانیاں ہیں. اس کی پریشانی یہ ہے کہ دو وقت کی روٹی کو کیسے اتنا کمائے کہ دو وقت کی روٹی حاصل کر سکے. جو ملینر ہے اسے پریشانی یہ ہے کہ جو اس نے کمایا ہوا ہے اسے کیسے بچا سکے, اس میں کیسے اور اضافہ کر سکے. نتیجہ یہ کہ ہر انسان پریشان نظر آ رہا ہے اور ہر انسان کے دل کی آواز ہے کہ کہیں کوئی سکون ملے, کہیں کوئی ایسا نسخہ مل جائے, کہیں کوئی ایسا ایک شفا بخش نسخہ مل جائے کہ جہاں پر اسے یہ پتہ چل سکے, جس کے ذریعے سے جس کو آزما کر جس پر عمل کر کے انسان اپنے آپ کو مطمئن کر لے, ایک ایسی منزل پر پہنچ جائے. چاہے جوانی کا مرحلہ ہو, چاہے بچپنا ہو, چاہے بڑھاپا ہو, بڑھاپے کی اپنی پریشانیاں, جوانی کی اپنی پریشانیاں, بچپنے کی اپنی پریشانیاں, ہر ایک انسان پریشانی سے جوجھ رہا ہے. اور بقول ایک عارف کے کہ فرماتے ہیں کہ اور سکون کسی کو نصیب نہیں, کسی کو سکون نصیب نہیں, کہ گویا سکون ایک پرندہ ہے, ایک ایسا پرندہ تھا جو کچھ دیر کے لیے آیا اور سایہ فکن ہوا اور پھر اڑ گیا. اب انسان اس پرندے کو ڈھونڈ رہا ہے کہ کہاں سے ملے گا, لیکن سکون نہیں ہے. ہر مرحلے میں زندگی کے انسان کے سامنے جب کوئی مصیبت آتی ہے تو انسان پریشان ہوتا ہے, اور جب پریشان ہوتا ہے تو ڈپریشن کا شکار ہوتا ہے, اسٹریس اس کے اوپر حملہ کرتا ہے, نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ پھر بیماریاں ہوتی ہیں. انہی بیماریوں سے جوجھتے ہوئے انسان اس منزل پر پہنچتا ہے جب ٹینشن حد سے زیادہ بڑھ جاتا ہے, تو پتہ چلتا ہے اچھا خاصا جیتا جاگتا انسان تھا, ابھی 30-35 سال کا تھا لیکن اچانک اٹیک آیا اور چلا گیا, کچھ نہیں معلوم. یہ سانسوں کا تسلسل, یہ آنے جانے والی سانسیں پروردگار نے ہمارے لیے کتنی لکھی ہیں, اور کون سی ایسی سانس ہے کہ جس کے آنے کے بعد اب دوسری سانس نہیں آنے والی ہے, کسی کا کچھ پتہ نہیں. اور خاص طور پر جب ایک ٹینشن کا دور ہو, ایک پریشانیوں کا انسان کے اوپر حملہ ہو, اب انسان سوچتا ہے کہ کیسے ان سے بچا جائے. اور یہ وہ پریشانیاں ہیں کہ ہر انسان کو یہ لگتا ہے ہماری پریشانی دوسری کی پریشانی سے بڑی ہے. آپ یہاں پہ جتنے بھی افراد بیٹھے ہوئے ہیں بات کر کے دیکھیں, آپ اپنی پریشانی دوسرے کے سامنے رکھ کے دوسرا کہے تم کیا پریشان ہو, پریشانی تو مجھے ہے, تمہارا تو خالی بزنس گیا ہے, میرا تو بزنس بھی گیا, میرے گھر میں تو موت بھی واقع ہو گئی, میرے گھر میں مثلا میری وائف مریض ہے, میرے بچے سکون سے نہیں ہیں, ان کی تعلیم و تربیت کا صحیح انتظام نہیں ہے, میری زیادہ بڑی پرابلم ہے. دوسرا کہتا ہے کہ بھائی تم چل پھر تو سکتے ہو, میں تو اس لائق بھی نہیں رہا کہ کچھ کام کر سکوں. تیسرا کہتا ہے کہ تم جو بول رہے ہو میں تو اس لائق بھی نہیں ہوں کہ میں بول سکوں, وہ لکھ کر کہتا ہے, اشاروں میں کہتا ہے, میں تو بات بھی نہیں کر سکتا. منزل یہ ہے کہ ہر انسان اس دنیا میں پریشان ہے, ہر انسان ایک بے چینی کی کیفیت میں اپنی زندگی کو گزار رہا ہے. اس کے لیے ایک واقعہ بھی ملتا ہے, اور علماء بیان کرتے ہیں کہ کچھ لوگ ایک ساتھ رہتے تھے مل جل کر, آپس میں گفتگو ہو گئی کہ ہم میں سے زیادہ پریشان کون ہے. ایک نے کہا کہ میں زیادہ پریشان ہوں, دوسرے نے کہا میں زیادہ پریشان ہوں, تیسرے نے کہا میں زیادہ پریشان ہوں. کہا کہ نہیں, ایسے تو ہر ایک اپنی پریشانیاں کہتا رہے گا. اس کے لیے طریقہ یہ ہے کہ ہم لوگ اپنی اپنی پریشانیوں کو ایک پرچی پہ لکھتے ہیں, ایک پرچی پہ اپنی پریشانیوں کو لکھتے ہیں, اور ایک باکس کے اندر, ایک ٹوکری کے اندر ہر ایک آئے اور اپنی اپنی پریشانیوں کو اس میں ڈال دیں. پھر اس باکس کو ہلایا جائے گا, ہلانے کے بعد جب ساری پریشانیاں ادھر ادھر ہو جائیں گی پتہ نہیں چلے گا نا کس کی پریشانی کدھر چلی گئی, پرچی پہ لکھی ہوئی ہے.
फिर उस बॉक्स को नीचे डालेंगे, अब जिसके पास जो परेशानी आएगी वो उठा लेगा। तो सबने अपनी अपनी परेशानी लिखी, ये 20-22 लोग थे, हर एक ने अपनी परेशानी लिखी। किसी ने कहा कि मेरे पास मसलन कोई बिजनेस नहीं है, किसी ने कहा बिजनेस है लेकिन उसमें लॉस हो रहा है, किसी ने कहा जो बिजनेस मैं सोचता हूँ वो नहीं है कोई दूसरा है, किसी ने कहा शेयर बाजार में पैसा लगाया हुआ है डूब रहा है, फाइनेंशियल क्राइसिस का दौर है। हर एक ने अपनी अपनी परेशानी को उसमें लिखा और डाल दिया। किसी ने अपने बच्चों का रोना रोया, किसी ने अपने घर वालों का रोना रोया। उसके बाद जब उन परेशानियों को मिक्स किया गया, हिलाया गया बॉक्स को, और हिलाने के बाद नीचे डाला गया कि ठीक है हर एक की अपनी अपनी परेशानी कोई नहीं समझ रहा है, अब सब ने अपनी अपनी परेशानियों को मिक्स कर दिया, अब इसमें से जिसके पास जो पर्ची आए वो उठा लो, और जिसकी जो पर्ची वो उसकी परेशानी, फिर अल्लाह से दुआ करेंगे कि हमारी परेशानी जो इसके नाम आई है पर्ची में इसको इसके हवाले कर दे और इसको इसकी परेशानी से निजात दे दे। अब जब परेशानी आई तो जिसने उठाई उसने पर्ची वहीं पर फेंक दी, बोले मुझे ये नहीं चाहिए। जिसने पर्ची उठाई बोले अरे वहीं पर रख दी, बोले ये नहीं चाहिए। फिर क्या भाई, हमारी जो परेशानी है वही हमें दे दो, हमें दूसरों की परेशानियां नहीं चाहिए। ये मंजिल है। और आप देखें बचपने से, बचपन में एक छोटा सा बच्चा 7-8 साल का मिला, उससे पूछा कि भाई क्या मुंह लटकाए बैठे हो, क्या टेंशन है? कहा बहुत टेंशन है, टेंशन ही टेंशन है। छोटे से बच्चे को क्या टेंशन है? कहा टेंशन ये है, घर में खेलता हूँ तो मम्मी डैडी बोलते हैं कि घर में मत खेलो, बाहर जाता हूँ तो बोलते हैं कंपाउंड में दूसरे लोग हैं बदतमीज टाइप के लड़के, उनके साथ मत खेला करो, मैं खेलूँ तो कहाँ खेलूँ, बहुत टेंशन है। दूसरी बात ये कि मैं अपने दोस्तों को देखता हूँ कि वो साइकिल से इधर उधर जा रहे हैं, घूम रहे हैं, मेरे लिए कुछ भी नहीं है। कहा नहीं तुम अभी इस लायक नहीं हो कि तुम साइकिल पर इधर उधर ठहर सको। कहता नहीं ये मेरे लिए बहुत बड़ी टेंशन है, मैं जो चाहता हूँ वो नहीं कर सकता। ठीक है, कुछ दिन बाद फिर मुलाकात हुई, अब उसका सिन 7-8 साल का नहीं था, 11-12-13 साल का था। अब मिला, अब उससे सवाल किया कि भाई अब क्यों लटकाए बैठे हो? तो कहता है कि अब टेंशन और बढ़ गई है। क्यों बढ़ गई है? मुझे बाइक चाहिए चलाने के लिए और इजाज़त नहीं देते मेरे घर वाले कि बाइक चलाओ, कहते हैं एक्सीडेंट हो जाएगा। तुम्हारे माँ बाप हैं, तुम्हारा ख्याल रखना चाहते हैं। कहा नहीं, जो मैं चाहता हूँ वो नहीं करना चाहते। मेरे माँ बाप तो हैं, मेरा ख्याल रखना चाहते हैं, लेकिन जो मैं चाहता हूँ वो नहीं चाहते। मेरी ख्वाहिश, मेरी आरजू, मेरी सोच का उनको कोई ख्याल नहीं है। अच्छा फिर क्या चाहिए? बाइक चाहिए। कहा तो कम से कम 18 के एज तक तो पहुँच जाओ, फिर बाइक भी ले लेना। मंजिल हुआ कि मसलन 18 साल का हो गया और बाइक भी उसके हाथ में है। अब क्या टेंशन है? अब टेंशन ये है कि रात में बाइक लेके निकलता हूँ समंदर के किनारे पर, इधर उधर बाहर जाता हूँ, पॉइंट पे जाता हूँ, अब जब वापस आता हूँ तो मम्मी पूछती है इतनी देर में क्यों आए, डैडी पूछते इतनी देर में क्यों नहीं आए, इतनी देर में क्यों आए। अब सवाल ये है कि मेरी अपनी पर्सनल कोई ज़िंदगी है कि नहीं है, मैं करूँ तो क्या करूँ। कहा अब क्या टेंशन है? लेकिन सबसे बड़ा अब तो कोई टेंशन नहीं है, तुम्हें बाइक तुम्हें मिल गई है, मम्मी पूछती तो है। कहा नहीं, ये सब पूछ गछ, ये रोक टोक ये मुझे पसंद नहीं है। तो फिर मैं दुआ करता हूँ मैं उस मंजिल पर पहुँच जाऊँ कि अपने पैरों पर खड़ा हो जाऊँ। जब मैं अपने पैरों पर खड़ा हो जाऊँगा मेरा टेंशन ख़त्म हो जाएगा। अपने पैरों पर जब खड़ा हो जाऊँगा तो कुछ नहीं, जैसा चाहूँगा वैसा करूँगा। आज मैं अपने मम्मी डैडी से वाबस्ता हूँ, चूँकि मुझे जेब खर्च वही देते हैं, मेरे पास कुछ नहीं है, मैं सिर्फ पढ़ रहा हूँ, पॉकेट मनी वही देते हैं, अब मैं क्या करूँ? नतीजा यह है कि सारा टेंशन मुझे झेलना पड़ता है। किसी वक्त दोस्तों से मिलने जाना है, इजाज़त नहीं है, नहीं जा सकते। तो ज़िंदगी मेरी कैसी बनी हुई है? इस ज़िंदगी में क्या मज़ा है? कोई मज़ा नहीं। तो अब दूसरी मंजिल, वो दूसरी मंजिल यह है कि मैं अपने इख्तियार पर अपने पैरों पर खड़ा हो जाऊँ। वो कब हो सकता है? वो उस वक्त हो सकता है जब मेहनत से पढ़ूँ, मेहनत से पढ़ूँ और कोई अच्छी जॉब हो, अपने आप अपना पैसा कमाने वाला हूँ, मम्मी को भी दूँ, डैडी को भी दूँ, दूसरे दोस्तों को भी दूँ, अपने जिनके साथ मैं जो कुछ करना चाहता हूँ, गिफ्ट देना चाहता हूँ, उनको दूँ, कोई रोके टोके नहीं मुझे। तो उसके लिए पढ़ाई ज़रूरी है। अब पढ़ाई होती नहीं, पढ़ाई होती नहीं, उसमें दूसरा टेंशन कि पढ़ाई कैसे करूँ, पढ़ाई के लिए घर में माहौल सही नहीं है, बाहर जाता हूँ तो दोस्त खेलने के लिए खिलाने के लिए ले जाते हैं, करूँ तो क्या करूँ। कह नहीं, इसको तो फेस करना ही होगा, अगर कुछ आगे बढ़ना है, अगर ज़िंदगी में अगर फ्यूचर में कुछ करना है तो इस मंजिल पर तो पहुंचना ही होगा कि एक हद तक अपनी पढ़ाई को लेके जाओ। का ठीक है, मेहनत करूंगा, IAS IPS
मैं इस मंजिल पर पहुंचना चाहता हूं, कंपटीशन में बैठूंगा। ठीक है बैठो, हो गई वो मंजिल भी सर, आईएएस ऑफिसर मसलन बन गए, जॉब लग गई। अब मिले भाई, अब तो राजी हो, बचपन से लेके टेंशन था कि अब अभी बचपना है, मम्मी पापा रोक टोक करते हैं, बड़ा हो जाऊंगा। अब 18 साल के हो गए, तालीम भी हासिल कर ली, आईएएस आईपीएस ऑफिसर वहां तक भी पहुंच गए, अब तो कोई टेंशन नहीं है। नहीं, अभी भी टेंशन है। अब क्या टेंशन है, अब पैसा भी है, अब जो चाहता हूँ वो कर भी सकता हूँ, अब ज़्यादा मम्मी पापा भी टोकते भी नहीं हैं, पढ़ाई भी कर ली, एजुकेशन में एक मंजिल पर भी पहुँच गया, लेकिन अभी भी टेंशन है। अब क्या टेंशन है, अब टेंशन यह है कि दिल किसी को ढूंढ रहा है। ये जो हमारे साथ होता है उसकी मैं एक जो चीज़ है उसकी मिसाल दे रहा हूँ। अब हमारा दिल किसी को ढूंढ रहा है, अब दिल परेशान है। ये क्या मतलब किसी को ढूंढ रहा है, तुम्हारे घर में तुम्हारी माँ है, तुम्हारी बहन है और दूसरे लोग हैं, दोस्त हैं? नहीं, अब वो एहसास है कि जो इंसानियत के तकाजे जिसके ऊपर परवरदिगार ने जो फितरी तौर पर इंसान के अंदर रखा है, एक मंजिल पर पहुंच जाने के बाद सबके साथ होता है। तो अब क्या चाहिए, अब कोई ऐसा चाहिए जो हमारी जिंदगी का हिस्सा बने। अब मुझे एक पार्टनर चाहिए अपनी लाइफ के लिए, अपनी जिंदगी के लिए, ताकि टेंशन खत्म हो जाए। लेकिन तवज्जो से सुनिएगा, इससे मिसाल नहीं है कि कैसे टेंशन कहां से शुरू हुआ था बचपने से और कितनी मंजिलें उसने तय की और इस मंजिल पर है। तो अब तो यह है कि भाई अगर पार्टनर मिल जाएगा तो टेंशन खत्म हो जाएगा, फिर अब क्या। नहीं, अब तो सबसे बड़ा टेंशन है, अब टेंशन यह है कि जिसको देखता हूं लगता है ये मेरा पार्टनर बन सकता है, जिसको देखता हूं वो लगता है कि वो जो एंगल से मैं सोच रहा हूं उसके अंदर वो सारी चीजें हैं, अब मैं क्या करूं। कहा कि अब इसमें देखो कि उसके अंदर दीनदारी है कि नहीं है, तुम्हारी सोच से उसकी सोच मिलती है कि नहीं है, तुम्हारे कल्चर से उसका कल्चर मिलता है कि नहीं है, तुम्हारे दीन पर अमल है कि नहीं है, इन बातों को देखो। कहा ठीक है मौलाना, कैसे भी करके इसको मैं सॉल्व करता हूँ, बात करता हूँ और उसके बाद एक नतीजे पहुँचूंगा। अब कुछ दिन बाद एक नतीजे तक पहुँचा और कहा कि भाई एक मंजिल तक पहुँच गया, फलां मेरा पार्टनर बनने के लायक है, थोड़ा टेंशन कम हुआ। ठीक है, कहा कि अब दूसरा कदम शादी होना है, शादी हो गई। देखा कि यही जो जिसके बचपने से मैंने मिसाल दी, यही जवान जो एक ऑफिसर बन चुका है, उस मंजिल पर जब इसकी शादी हो गई, देखा कि बड़ा ज़बरदस्त अच्छा लिबास पहने हुए, सूट बूट में बेहतरीन कंघी किए हुए, परफ्यूम लगाए हुए, बड़ा मुस्कुराते हुए मिला। कहा भाई कैसा चल रहा है सब, बड़ा अच्छा चल रहा है, अब सुकून है? कहा हाँ अब सुकून है, थोड़ा सा सुकून है। तो पार्टनर तुम्हारा कैसा है? मौलाना पार्टनर के बारे में तो मत पूछे, जो कुछ सुकून है उसी की वजह से है, जिस मंजिल पर मैं हूँ उसी की वजह से हूँ, कैसा महसूस करते हो? तब बस पूछे नहीं, अगर एक जुमले में बोलूँ तो इतना है कि दिल करता है कभी कभी कि जैसी मेरी इतनी अच्छी बीवी है, दिल करता है कि उसको किसी तरीके से कुछ ऐसा करूँ कि उसको खा जाऊँ, कुछ ऐसा करूँ कि उसको खा जाऊँ। तवज्जो रखिएगा, देखिए मिसाल में गुम्मत हो जाएगा, खाने के लिए नहीं पहुंच जाए अपने जहनों में लेके। तो एक मंजिल ये है, अब वो कहता है कि दिल करता है उसको खा जाऊं। ठीक है, शादी के 5 साल गुजर गए, तवज्जो 5 साल गुजर गए। अब देखा कि यही लड़का जो सूट बूट में था, जो परफ्यूम लगाए हुए था, जो बेहतरीन कंघी किए हुए था, अब इसके कपड़े फटे हुए हैं, एक बटन गायब है, कारल उठता है, कॉलर मसल निकला हुआ है बाहर, अजीब हालत है, बाल उलझे हुए हैं। का क्या हुआ, ये बदहवासी कैसी? कहा कि बस पूछो मत मौलाना, मैं क्या हुआ, मैंने आपसे बोला था ना 5 साल पहले आपकी मुलाकात हुई मुझसे, तो मैंने कहा था कि मेरा पार्टनर ऐसा है कि दिल करता है कि उसको खा जाऊं। मौलाना अब मैं आपको बताता हूं कि काश जो मेरा दिल 5 साल पहले किया करता था वो मैंने अंजाम दे दिया होता, काश मैंने उसे खा लिया होता, तो आज ये मंजिल नहीं पहुंचती। बोले आज जो टेंशन है उसी की वजह से है, फलां जगह क्यों जा रहे हो? नहीं, मेरी जिंदगी है, जा रहा हूं। रात में देर से क्यों आ रहे हो? मेरी जिंदगी है, आ रहा हूं। अरे मौलाना मम्मी पापा तो इतना नहीं पूछते थे, ये तो और ज्यादा पूछती है, अब क्या करें? तो टेंशन और बढ़ गया। और नतीजा ये है कि कहता है कि पहले तो कम से कम मैं था अपने मसाइल को सॉल्व किया करता था, अब यह है कि हर थोड़ी देर बाद किचन में से बर्तनों के गिरने की आवाज आती है। क्या हुआ? पता चला कि मम्मी ने कुछ बनाया, उन्होंने फेंक दिया, बीवी को पसंद नहीं आया, बीवी ने कुछ बनाया, आपस में कुछ हो गया। अब ये बड़ा टेंशन है मौलाना, वो जिंदगी अच्छी थी, अब ये बड़ा टेंशन है कि मैं एक आदमी हूं,
मुझे ये भी देखना है कि मम्मी मेरे कैसे खुश रहे, ये भी देखना है कि डैडी मेरे कैसे खुश रहे, ये भी देखना है कि बीवी मेरी कैसे खुश रहे। करूँ तो क्या करूँ अब, ये बहुत बड़ा टेंशन है। खैर दुआ करो, चलो आगे बढ़ो। देखो जिंदगी इसी का नाम है, जद्दोजहद का नाम है। एक और मंजिल कि अब मोहना ऐसे नहीं चलेगा। जिंदगी में एक खला महसूस होती है, एक कमी महसूस होती है। किस चीज़ की कमी महसूस होती है? दुआ करे, 4 साल 5 साल हो गए यही झगड़ा है रोज़मर्रा का, रोज़ रोज़ का झगड़ा, परेशान हो गया हूँ। दुआ करे कि एक अच्छी सी औलाद मिल जाए। अच्छा, अच्छी सी औलाद मिल जाएगी, टेंशन दूर हो जाएगा। हाँ, अच्छी सी औलाद अगर मिल गई मुझे तो पक्का टेंशन दूर हो जाएगा। ठीक है, कुछ दिन बाद मिले हाथों में मिठाई का डिब्बा कि मौलाना कमाल हो गया, मैंने दुआ की थी और कैसी सुनी मौला ने, कैसी सुनी मेरे परवरदिगार ने, मेरे यहाँ जुड़वा बच्चे पैदा हुए, ट्विंस, कितनी अच्छी बात है। ठीक है, बहुत अच्छा, अब तो थोड़ी सी खुशी आई। कुछ दिन बाद फिर मुलाकात हुई, मौलाना बड़ी मुसीबत है, दो दो बच्चे हैं, एक रोता है उसको छुपाते हैं दूसरा रोने लगता है, उसको छुपाते हैं पहला वाला रोने लगता है, एक ने पेशाब किया उसको धुलाया दूसरे वाले को लग गई, बड़ी परेशानी है। फिर लेकिन जिंदगी तो इसी का नाम है ना, जिंदगी में शीरी नहीं इसी बात की है, आगे बढ़ो। कहा नहीं, अब ये हमसे कंट्रोल नहीं हो पा रहा है। कहा नहीं, हिम्मत करो, हौसला रखो, जिंदगी है, जिंदगी में मुश्किलात आती है। ठीक है, कुछ साल 6-7 साल गुजरे, 8 साल, अब बच्चे थोड़ा 8-9 साल के हो गए। मोना अब ये बड़ा टेंशन है कि दोनों भाई बराबर के हैं, जुड़वा हैं, आपस में बहुत लड़ते हैं, लड़ते लड़ाई लड़ते, बिजनेस में जाता हूँ मैं, ऑफिस में बैठना पड़ता है मुझे, थका हुआ आता हूँ, घर में आता हूँ सोचता हूँ कि सोने के लिए सही से थोड़ा टाइम मिल जाए सो सकूँ, लेकिन लोग की आपस की लड़ाई मुझे सोने ही नहीं देती, अब क्या करूँ। कि ये दुनिया है, इसको समझो। इसी मिसाल में हमारा जवाब भी है, जरा गौर करते रहे। अब ये मंजिल है कि इन बच्चों से भी सुकून नहीं है उसको, जिनके लिए वो दुआ कर रहा था, जिनके लिए उसने परवरदिगार से गिड़गिड़ा गिड़गिड़ा कर दुआ की, जिसके जो खला था उसके जहन में वो दूर हो गया बच्चों के जरिए से, लेकिन अब बच्चों में भी सुकून नहीं है। अब क्या है, अब कुछ सोचता हूँ कि इन बच्चों की अच्छी तालीम का इंतज़ाम कर दूँ, अच्छे कॉलेज में दाखिला कर दूँ। ठीक है, अच्छा कॉलेज है, दाखिला करा दो, दाखिला करा दिया। अब मुसीबत यह है कि ये बच्चे पढ़ के नहीं लेते। अब मेरे स्टेटस का सवाल है, मेरी एक सोशल लाइफ है, मेरी एक ज़िंदगी है, इज्तिमाई ज़िंदगी में किसी मंजिल पर हूँ, लेकिन ये बच्चे नाकारा नालायक, अब इनकी वजह से मुझे बदनामी उठाना पड़ेगी। देख रहे हैं कि यही औलाद जिसकी तमन्ना थी वो किस मंजिल पर पहुँचा रही है, औलाद के ज़रिए से सुकून नहीं मिल रहा है। इस मंजिल पर आने के बाद कि अब औलाद भी सुकून नहीं दे रही है, सुकून उस वक्त मिलेगा जब वो ऐसा कुछ करे जो मेरे स्टेटस के ऊपर कोई हमला ना करने के मुतरादिफ हो, ऐसा ना हो कि कहा जाए कि मेरी बदनामी का सबब ना हो, उस मंजिल पर हो। अब उसके लिए एक अच्छी अच्छे माहौल की, एक अच्छी तरबियत की ज़रूरत होती है, उसका ख्याल जब नहीं रखोगे तो नतीजा यही होगा। और दूसरी बात कि आप परेशानियों की एक मंजिल ये होती है कि आप तवक्को क्या रखते हैं, एक्सपेक्ट क्या करते हैं आप अपने बच्चों से कि वो किस मंजिल पर पहुँचें। पहले आप अपने अपने घर को देखें, अपने हालात को देखें, अपने शरायत को देखें, अपनी कंडीशन को देखें, क्या आपने वो तमाम माहौल फराहम किया कि जिनमें जिस माहौल में रहकर बच्चे एक तालीमी मंजिल पर पहुंच सकते हैं, एजुकेशन में एक मकाम हासिल कर सकते हैं, तालीम के मैदान में एक मंजिल को पा सकते हैं, क्या ऐसा माहौल फराहम किया? नहीं किया ना। जब नहीं किया तो अब टेंशन किस बात का है, वो चीज़ पहले फराहम करने की थी जो नहीं की, नतीजा है कि बच्चे नालायक होकर निकल रहे हैं। खैर दुआ की, गिड़गिड़ाया खुदा के सामने, बच्चे भी किसी मंजिल पर पहुंच गए। अब क्या मसला है? अब मसला यह है कि सोचता हूं बच्चों के लिए, जो मेरा बच्चा बड़ा हो गया, आप ये 20-22 साल का 25 साल का एक जवान है, ये कहीं बिगड़ नहीं जाए, इधर उधर नहीं चला जाए, अब सोच रहा हूं इसके लिए एक बहू भी होना चाहिए। ठीक है, ये टेंशन है, कुछ दिन ये टेंशन रहा, बहू भी आ गई। कुछ दिन बाद, 1-2 साल बाद, मौलाना ये तो बहुत दर्द सर हो गया, जो बहू जो आई तो अब तो सारे घर में एक झगड़ा है, रोज़ रोज़ का झगड़ा है, अब क्या करें। मैंने कहा कि भाई अपनी ज़िंदगी को देखो कि ज़िंदगी क्या है। ज़िंदगी नाम है मुश्किलात में जीने का, मुश्किलात में कदम आगे बढ़ाने का। तुम ये समझते हो कि तुम्हारे कदम कदम पर फूल हो, कांटे कहीं ना हो, ये तो नहीं हो सकता है।
लिहाजा इन्हीं कांटों पे, इन्हीं पत्थरों पे चल के तुम्हें आगे बढ़ना है। मुस्तफ़ा ज़ैदी का एक शेर है, बहुत अच्छा उन्होंने कहा था इसी ज़िंदगी के सिलसिले में। कहते हैं कि इन्हीं पत्थरों पे चलकर अगर आ सको तो आओ, मेरे घर में आना है तो ये पत्थर पड़े हुए हैं। इन्हीं पत्थरों पे चलकर अगर आ सको तो आओ, मेरे घर के रास्ते में कोई कहकशा नहीं है। इन्हीं पत्थरों पे चलकर ये खुदा हमसे कह रहा है, ये ज़िंदगी है तुम्हारे हवाले कर दी मैंने, ये पत्थर हैं, ये कांटे हैं, इन्हीं कांटों से जूझते हुए इन्हीं पत्थरों पे चलकर मेरे घर आ सको तो आओ। और अगर यही कांटा निकालते निकालते तुम रह गए और काफिला आगे बढ़ गया तो तुम होगे और तुम्हारे पैरों के कांटे होंगे और उनसे रिश्ता हुआ लहू होगा, खून होगा, और कुछ नहीं कर सकते तुम, सिर्फ कफे अफसोस मलोगे, सिर्फ अफसोस के हाथ मलते रह जाओगे, कुछ नहीं होने वाला है। नतीजा ये कि हर इंसान की ज़िंदगी में इतनी सारी प्रॉब्लम, इतनी सारी परेशानियाँ, इतनी सारी मुश्किलात कैसे फेस करे इंसान। नतीजा ये होता है कि एक मंजिल वो आती है कि जब इंसान अगर उसकी आइडियोलॉजी स्ट्रांग नहीं है, उसका अकीदा स्ट्रांग नहीं है, उसने सोचा नहीं है दुनिया के बारे में कि सब कहाँ से आ गई, क्या हुआ, नतीजा ये होता है कि जब बुरी तरह परेशानी में घिर जाता है और सोचता है कि बचपन में सुकून नहीं मिला, जवानी में सुकून नहीं मिला, शादी से पहले सुकून नहीं था, शादी के बाद सुकून और गारत हो गया, बच्चे बड़े हो गए तो सुकून और गारत हो गया, बहू आ गई तो सुकून और गारत हो गया, नतीजा होता है कि उसको अचानक एक पोस्टर नजर आता है, सुकून वाले बाबा। अब अपना सब कुछ, बेहतरीन किताब कुरान करीम, उसको तो रखा जाता है जुजदान में सजा के, उसको एक तरफ बाबा के पास चले जाते हैं कि बाबा हम कुरान को रख के आए, आप बताइए कोई हल, कोई राय हल। अब बाबा कहते हैं कि हाँ मैं समझ रहा हूँ, सितारे तुम्हारे कहाँ पर, किससे कौन सा सितारा मिल रहा है, कमर दर अकरब हो रहा है, अब इसका हल यूँ इतनी आसानी से नहीं होगा, तुम्हें 7 कुओं से पानी निकालना पड़ेगा, और 7 कुओं से पानी निकालने के बाद तुम्हें 7 बकरों को पकड़ना पड़ेगा, उनको ये पानी पिलाना पड़ेगा, और वो बकरे ऐसे होने चाहिए कि बिल्कुल काले होने चाहिए, ज़रा सा भी सफ़ेद एक धब्बा ना हो, उसके बाद उनको काटना पड़ेगा, उनको खिलाना पड़ेगा, तो उसका कुछ गोश्त मेरे पास लाना पड़ेगा, वो एक लंबी चौड़ी कहानी और दास्तान। नतीजा होता है कि इंसान उलझ जाता है और सुकून कभी नहीं मिलता, सुकून किसी मंजिल पर नहीं मिलता। अब अजीज सुकून चाहिए, हम सबको सुकून चाहिए, परेशानी हम सब के सामने है, हम सबको परेशानियों से छुटकारा चाहिए, लेकिन कैसे मिले। 2 तरह के नजरियात, एक नजरिए कहती है अब दुनिया मजरातुल आखिरा, दुनिया आखिरत की खेती है, एक दूसरी, ये जो मैंने इतनी लंबी चौड़ी आपको मिसाल दी शुरू से लेके बच्चे बचपने से लेके, और ये इसलिए ऐसी मिसाल दी कि ज़िंदगी के किसी ना किसी मरहले में हर एक इसमें शामिल हो रहा है, सुकून कभी नहीं मिला। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मसल दुनिया का मसल माइल बहर, दुनिया की मिसाल एक समंदर के पानी की तरह है। मसल दुनिया का मसल माउल बहर, दुनिया की मिसाल एक समंदर के बहते हुए पानी की तरह है। कुल्लमा शरबा मिनहुल अत्सान इज़दाद अच्छा हत्ता यक्तलहु, देखा है समंदर का पानी अगर कोई पिए तो क्या उसकी प्यास बुझती है, नहीं बुझती ना। आपने देखा होगा कि कुछ लोग जो शिप चलाते हैं, लेके जाते हैं शिप में, मसलन जॉब करते हैं, तो साथ में शिप समंदर में है, पानी ही समंदर है, पानी पानी है, लेकिन अलग से पानी के गैलन रखते हैं ताकि वक्त ज़रूरत जब प्यास लगे तो इससे अपनी प्यास को बुझाया जाए, और अगर खुदा ना खास्ता वो पानी ख़त्म हो जाए तो क्या होता है। देखें ये पानी जो समंदर का पानी, खारा पानी, कोई इसे पीना गवारा करता है कि इससे प्यास बुझ जाए, नहीं, क्योंकि इसकी एक खसूसियत है, इसकी एक खसूसियत है। मेरी मिसाल जहन में रहे कि क्यों इंसान परेशान हो रहा है, क्या दुनिया में इंसान दुनिया को हासिल करके, दुनिया को हासिल करके क्या सुकून तलाश कर सकता है, क्या परेशानियों को दूर कर सकता है, नहीं। इमाम कहते हैं मसल दुनिया का मसल माइल बहर, दुनिया की मिसाल एक समंदर के बहते हुए पानी की तरह है। कुल्लमा शरबा मिनहुल अत्सान इज़दाद अत्सा हत्ता यक्तलहु, जितना भी इंसान पानी पिएगा उसकी प्यास कम होने वाली नहीं है, समंदर का खारा पानी।
पानी के गैलन में सारा पानी खत्म हो गया, आप समंदर के बीच में हैं, अब क्या करें, प्यास लग रही है, कोई चारा नहीं है, यही पानी पीना है। अब पानी पिया, एक घूट पानी पिया, पानी पिया, प्यास बुझी नहीं, दो घूट की प्यास लगी, दो घूट पानी पिया, प्यास बुझी नहीं, चार घूट की प्यास लगी, चार घूट पानी पिया, प्यास बुझी नहीं, आठ घूट की प्यास लगी, आठ घूट पानी पिया, प्यास बुझी नहीं, सोलह घूट की प्यास लगी। अब इंसान पानी पीता चला जा रहा है, प्यास बढ़ती चली जा रही है, जितना पानी पी रहा है उतना प्यास बढ़ रही है। नतीजा ये कि अब उसने झुंझलाहट में पानी पे पानी, पानी पे पानी, इतना पानी पिया कि मर गया, लेकिन प्यास नहीं बुझी। इमाम यही बताना चाहते हैं, जिस दुनिया के पीछे तुम भाग रहे हो, आज तुम्हारे पास मिसाल के तौर पर छोटा सा फ्लैट नहीं, फ्लैट हो गया, अब एक बड़ा फ्लैट होना चाहिए, वो भी हो गया, अब उससे बड़ा होना चाहिए, वो भी हो गया, अब वीला होना चाहिए, वो भी हो गया, अब एक दूसरे मुल्क में भी होना चाहिए, वो भी हो गया, और उसके बाद कई कई जगहों पर, अलग अलग जगहों पर होना चाहिए, वो भी हो गया, गाड़ी होनी चाहिए, एक कम मॉडल की है उससे ऊपर मॉडल की हो गई, बेंज तक पहुंच गए, उससे बड़ी बड़ी गाड़ियां, हर एक मंजिल पर इंसान पहुंच रहा है, लेकिन उसके बाद उसकी प्यास बुझ नहीं रही है, क्योंकि उससे आगे की उसको तमन्ना है, उसके आगे की उसको आरजू है। नतीजा ये कि हर मंजिल पर वो प्यासा है, इंसान मर जाता है लेकिन उसकी प्यास नहीं बुझती। एक ये है, एक ऐसा इंसान दुनिया को इस तरह से देख रहा है कि दुनिया एक समंदर के पानी की तरह है, वो जितना भी दुनिया से पानी पीता है, दुनिया के समंदर से पानी पीता है, प्यास उसकी बढ़ती चली जा रही है, प्यास में कोई कमी नहीं आ रही है, यहां तक कि इंसान मर जाता है। एक मंजिल ये है, एक मंजिल दूसरी है, अदुनिया मजरातुल आखिरा, दुनिया आखिरत की खेती है, जहां दुनिया आखिरत की खेती है, अब अगर इंसान को कोई कमी भी है, मसलन फकीरी है, मिसाल के तौर पर घर में परेशानियां भी हैं, तो इंसान सोचता है जो कुछ है ये दुनिया ही तो, छोटी सी तो दुनिया है, हमें जो कुछ इस दुनिया में हमने किया है उसका फल तो आखिरत में मिलने वाला है, लिहाजा उसको कोई टेंशन नहीं होता। तो अब देखें कि टेंशन और परेशानी कहां पैदा हो रही है, जहां पर इंसान समंदर के पानी की तरह दुनिया को समझ रहा है, लेकिन जहां इंसान इस दुनिया को आखिरत की खेती समझ रहा है, वहां उसे कोई टेंशन नहीं है, वो समझ रहा है मैंने अपनी फसल को लगा दिया है, मुझे रिजल्ट से मतलब नहीं है, मुझे जो कुछ करना है वो ये कि अपने अमल को सही तौर पर अंजाम दूं, जब मैंने अपना अमल सही तौर पर अंजाम दे दिया तो उस दुनिया में मुझे इसका जवाब मिलना है, मुझे कोई टेंशन नहीं है, मुझे कोई परेशानी नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा ये है कि मैं चाहता था अपने बच्चों को एक बड़े मनसब तक, एक आला मंजिल तक पहुंचा सकूं, नहीं पहुंच सके, मैंने तो कोशिश की। दोनों में क्या फ़र्क है, दोनों आइडियोलॉजी में, जो कहता है कि दुनिया आखिरत की खेती है, वो सोचता है मैं जो कर सकता था मैंने किया, अब उसको कोई टेंशन नहीं है, खुदा के सामने जवाब देने के लिए है। लेकिन जो दुनिया को एक समंदर के पानी की तरह समझता है, उसके पास कोई आखिरत नहीं है, कोई खेती नहीं है, वो समझता है बस यही पानी है जो प्यास बुझा सकता है, लेकिन वो पानी प्यास कभी नहीं बुझाएगा। और नतीजा ये है कि प्यास बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, और इंसान उस मंजिल पर पहुंचेगा कि अपने आप को हलाक कर लेगा, अपने आप को ख़त्म कर लेगा। इंसान की ज़िंदगी में परेशानियाँ ऐसे ही हैं। और अजीज़ों, आप अगर गौर करें, ज़रा सा सोचें, तो एक बुनियादी चीज़ जो इंसान की ज़िंदगी में परेशानियों को पैदा करती है, वो है जुल्म, वो है जुल्म। जुल्म का मतलब ये नहीं कि किसी को सामने से खड़े होकर आप मसलन गोली चला दें उसके ऊपर, या किसी को मार दें, या किसी को मसलन गाली दे दें, नहीं। जुल्म का मतलब क्या है, जुल्म का मतलब यह है कि कोई भी चीज़ जिसकी जो जगह है उस जगह पर न रखी जाए, ये जुल्म है। और इसी के मुकाबल में आती है अदालत। अदालत कहते हैं वज उस शै अला महल ही, अदालत यह है कि हर चीज़ को उसकी जगह पर रखा जाए, हर चीज़ अगर अपनी जगह पर है तो उसे अदालत कहेंगे, और अगर अपनी जगह पर नहीं है तो उसे जुल्म कहेंगे। मिसाल के तौर पर जूते पैरों में पहने जाते हैं, जूते पैरों में पहने जाते हैं, अंगूठी हाथ की उंगली में पहनी जाती है। अब कोई साहब अंगूठी को उतार के पैर की उंगली में डाल दें और जूतों को हाथ में पहन लें, ये क्या है, ये जुल्म है, अपने हाथ के ऊपर भी अपने पैर के ऊपर भी। इंसान को परवरदिगार ने पैर दिए चलने के लिए, दिमाग दिया है सोचने के लिए, अब कोई इंसान उल्टा चलने लगे, सर नीचे पैर ऊपर, ये क्या है, ये जुल्म है। हम सब समझ रहे हैं इस चीज को कि जो चीज उसकी जगह पर नहीं है ये है जुल्म।
और ये फितरत का कानून है कि जब कोई जुल्म करेगा तो कभी सुकून से नहीं रह सकता, चाहे वो जुल्म दूसरों के ऊपर हो चाहे वो अपने ऊपर हो। अगर कोई जुल्म करेगा किसी भी मंजिल पर सुकून से नहीं रह सकता, इसलिए कि जब कोई जुल्म करता है तो उसके अंदर एक खला पैदा हो जाता है, एक परेशानी आती है, ये परेशानी बढ़ती चली जाती है, इंसान कभी भी सुकून से नहीं रह सकता क्योंकि जुल्म कर रहा है। चाहे वो जुल्म दूसरों के ऊपर हो तब भी सुकून नहीं मिलेगा। इसीलिए देखें बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बहुत सारे ऐसे कातिल हैं जो कत्ल करते हैं लेकिन उनका ज़मीर उनको अंदर से टोका देता रहता है। कत्ल करने के बाद बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आके अपने आप सरेंडर हो जाते हैं कि मैंने एक आदमी का कत्ल किया। क्यों? क्योंकि इसका ज़मीर ज़िंदा है, उस ज़मीर मलामत कर रहा है। परवरदिगार ने भी इंसान के वजूद में एक ज़मीर रखा है। जब हम दुनिया में जुल्म करते हैं, एक चीज़ को उसकी जगह नहीं देते, तो जब एक चीज को उसकी जगह नहीं देते तो यहां से होता है जुल्म। जब जुल्म होता है तो आती है परेशानी। अब जुल्म किसी भी सूरत में हो, जो जगह हम अगर अपने आप अपने जिस्म के आजा में अपने हाथ की जो जगह है वो हाथ को ना दें तो यह जुल्म, अपनी आंखों की जो जगह है वो आंखों को ना दें तो यह जुल्म। तो अजीजों, एक ऐसा मजमुआ कि जिसे कहा जाता है दीन, अगर दीन को उसकी जगह ना दी जाए तो यह भी एक जुल्म है। हम दीन को उसकी जगह ना दें। जो दीन को बताने वाले हैं, जो दीन को समझाने वाले हैं, जो दीन को पहुंचाने वाले हैं, हम उनसे दीन न लेके ऐसे लोगों से लें जो सिर्फ मस्खरा करते हैं, नतीजा यह होगा कि दर्द बढ़ता चला जाएगा। दर्द बढ़ता गया जूजू दवा की, तो दवा नहीं होने वाली है क्योंकि जुल्म हो रहा है। और अजीजों, यहां तक बात पहुंची तो एक मुल्ला सदरा सदरुल मुतअल्लिहीन एक बड़े फलसफी हैं, एक बहुत अच्छी उन्होंने मिसाल दी है, इससे हम अपने सुकून कल्ब और परेशानियों से दूरी को भी समझ सकते हैं कि किस तरह से। कहते हैं कि जुल्म जब होता है तो इंसान चूंकि जुल्म की वजह से अपनी जगह से हट रहा है, एक शय को जो हक है वो नहीं दिया जा रहा है, इसलिए इंसान के अंदर जुल्म की बुनियाद के ऊपर एक अंदर से उसका ज़मीर मलामत करता है, लिहाजा इंसान कभी सुकून से नहीं रह सकता। मुल्ला सदरा फरमाते हैं कि आप ज़रा गौर करें, तवज्जो चाहता हूँ, बहुत अजीब मंजिल है, थोड़ा सा मेरा साथ दीजिए तो जब यह हल होगी तो आपको खुद लुत्फ आएगा। कहते हैं कि आप जरा गौर करें और सोचें, जुल्म की मिसाल तो समझ में आ गई ना कि जो चीज जिस जगह पर है उसको वो जगह न दी जाए, यह जुल्म। अब आप कहते हैं, अशार में आपने कहा है लेकिन उसके उसको मैं अपनी जबान में कह रहा हूं, कहते हैं कि आपने देखा होगा होटल, होटल में खाना खिलाया जाता है, कुछ होटल ऐसे होते हैं जो रिहाइश के लिए होते हैं, लोग आके ठहरते हैं वहाँ पर, कुछ होटल ऐसे होते हैं कि जिसमें खाना होता है, होटल में खाना खिलाया जाता है। फिर आपने अस्तबल भी देखा होगा, अस्तबल वो जगह है कि जहाँ पर घोड़ों को खाना खिलाया जाता है, अस्तबल वो जगह है जहाँ पर घोड़ों को खाना खिलाया जाता है। आपने पोस्ट ऑफिस भी देखा होगा, पोस्ट ऑफिस वो जगह है कि जहाँ पर लेटर वेटर लिख के आप मसलन कुरियर करते हैं, रजिस्ट्री करते हैं, पहुँचाते हैं, बैंक देखा होगा जहाँ से पैसे मिलते हैं। अगर कोई शख्स जो जिस जगह की चीज़ है जिसका तकाजा है उससे वो तकाजे को ना ले और दूसरी जगह जाए तो क्या इंसान की मुश्किल हल हो जाएगी? नहीं। मसलन पोस्ट ऑफिस में लेटर पोस्ट किया जाता है, आप पोस्ट ऑफिस ना जाकर बैंक में जाते हैं कि साहब मेरा ये लेटर है पोस्ट कर दीजिए, कहेगा नहीं यहाँ तो लेटर पोस्ट नहीं किया जाता है, कहीं नहीं मैंने एड्रेस पूरा सही लिखा है, ये देखिए पूरा एड्रेस लिखा हुआ है, लिखा होगा एड्रेस, नहीं एड्रेस मैंने प्रिंट करके लिखा है, कोई गलती नहीं है इसमें, पिन कोड ये वो सब महल्ला गली सब नुक्कड़ सब लिखा हुआ है इसमें, तो नहीं ये यहाँ का काम ही नहीं है, इसके लिए तुम्हें पोस्ट ऑफिस जाना पड़ेगा। अब पोस्ट ऑफिस में आप पहुँचेंगे, मेरा ये चेक है इसको कैश कर दो, वो कहेगा नहीं यहाँ पर तो ये नहीं होता है, ये तो बैंक में होता है। अब मसलन आपने एक अच्छा सा होटल खोला, बहुत अच्छा होटल, खूब एडवर्टाइज़ किया, खुद उसका ऐड दिया कि एक ऐसा होटल है जिसमें सारे विटामिन्स का ख्याल रखा जाता है, उसके बाद हम खाना बनाते हैं तैयार करते हैं बेहतरीन खाना होता है, और उसके बाद टेबल पे खाना सजा दिया, मेनू भी रख दिया, तो ये एक अच्छा होटल है। अब कुछ लोग आए कि भाई आपके होटल में खाना खाएं, तो आपने देखा कि वहाँ पे घोड़े खड़े हुए हैं लाइन से, ये क्या भाई, ये टेबल जो है ये घोड़ों के लिए है, अरे हंसेगा भाई ये क्या तमाशा है, घोड़ों के लिए, फिर हमारे लिए क्या है, हमारे लिए कहाँ पर है, कहा आप आइए लेके आए जहाँ पर घोड़ों को घास फूस दी जाती है वहाँ पे लाके खड़ा कर दिया, ये आपके लिए, ये क्या तमाशा है, ये तो जुल्म है, ये हमारे खाने की जगह नहीं है, यहाँ तो घोड़े खाते हैं। तो आप महसूस कर रहे हैं ना, जब जगह बदलती है तो
कितना एक टेंशन क्रिएट होता है जगह के बदलने से, जिस चीज की जो जगह है वो ना दी जाए। शॉपिंग सेंटर, शॉपिंग मॉल, इसमें हम जाते हैं खरीदारी करते हैं, यहाँ से खरीदारी होती है। यहाँ पर गाड़ियों से लेकर छोटी छोटी चीज़ों से अलग अलग चीज़ें होती हैं, अलग अलग चीज़ों के मॉल होते हैं, शोरूम होते हैं, हर चीज़ यहाँ पर मिलती है। अब मसलन आप ऐसी जगह पर पहुँचें कि जहाँ मसलन एक शॉपिंग सेंटर है, और वहाँ पर कहें कि नहीं ये हमें यहाँ पर क्रिकेट खेलना है मसलन या फुटबॉल खेलना है, तो वो लोग कहेंगे कि भाई ये जगह इस चीज़ के लिए नहीं है, फुटबॉल खेलना है तो आप ग्राउंड में जाइए, स्टेडियम में जाइए, यहाँ पर नहीं है। तो अजीज़ो हर एक चीज़ की अपनी एक जगह है। अब ज़रा आप गौर करें मुल्ला सदरा किस मंजिल पर, सदरुल मुतालीन हमें क्या समझा रहे हैं। कहते हैं कि इंसान के वजूद में परवरदिगार ने एक चीज़ रखी है जिसका नाम है दिल। हर चीज़ की अपनी एक जगह है, हर चीज़ की अपनी एक जगह ये जहन में है। कभी ऐसा नहीं होता कि आपने किसी मेहमान को बुलाया और मसलन बुलाने के बाद जब वो आपके घर में आया तो देखा उसने ड्राइंग रूम में आपके, जहाँ पे आपके सोने का रूम है वहाँ पे देखा कि गाड़ी पार्क करके खड़ी की हुई है आपने, और जब उसने कहा कि भाई मैं कहाँ सोऊँ, तो आपने कहा पार्किंग में सो जाओ। ये क्या तमाशा है, पार्किंग में गाड़ी खड़ी होती है, सोने के लिए घर में रहा जाता है, ये तुम्हारा उलट पुलट क्या चल रहा है। अब गौर कीजिए कि हर चीज़ को अगर उसकी जगह पर ना रखा जाए, मुल्ला सदरा फरमाते हैं कि इंसान के वजूद में परवरदिगार ने एक दिल रखा है। अब इस दिल में आप किसको रखते हैं, हर चीज जो अपनी जगह पर रखी जाए तो इंसान को सुकून मिलेगा। गाड़ी अपनी पार्किंग में जाके खड़ी रखे, सोने के लिए आपका बेड होना चाहिए, खाना होटल में खाएं, घोड़ा अगर बांधना है तो अस्तबल में लेके जाएं, लेकिन अगर घोड़ा मसलन होटल में है और होटल का खाना मसलन नान में खिलाया जा रहा है जहां पे घोड़ों को बांधा जाता है, तो उल्टा उलट पुलट हो जाएगा और कहीं सुकून नहीं है, एक बेचैनी की कैफियत है। तो अब आप गौर करें कि परवरदिगार ने इंसान को दिया था दिल, और दिल देने के बाद इंसान से कहा था अल कल्ब हरमुल्लाह, ये दिल परवरदिगार का हरम है, उसके रहने की जगह है। अब जब दिल परवरदिगार के रहने की जगह थी, लेकिन यहां परवरदिगार तो नहीं है, बड़ी बड़ी गाड़ियां हैं, बड़े बड़े अच्छे अच्छे सूट बूट हैं, बड़े बड़े अच्छे अच्छे मसलन शॉपिंग मॉल हैं कि जहां पे इस दिल में इधर से उधर, उधर से इधर इंसान जा रहा है, पिकनिक स्पॉट हैं, इधर से उधर इंसान टहल रहा है। जब दिल में अच्छे अच्छे मसलन खाने हैं, चिकन टिक्का हाँ दिल में टहल रहा है, उसकी जगह यहां पर जगह है मसलन मिसाल के तौर पर भाजी पकौड़ी क्या क्या इस दिल में है, तो जो दिल परवरदिगार के लिए था उस दिन में सब चीजें हैं, लेकिन परवरदिगार नहीं है अजीजों, तो सुकून कहां से मिलेगा। एक सलावत पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद। तो दिल में जो चीज होनी चाहिए वो क्या है, वो परवरदिगार। अब अगर यही खुदा यही परवरदिगार दिल में ना हो, दिल में लाख चीजें हैं, दुनिया की हर नेमत दिल में है, हर वो चीज जिसको आप देख के तवज्जो करते हैं आपको लुभाती है वो दिल में है, लेकिन जिसे दिल में होना चाहिए वो दिल में नहीं है। नतीजा ये है कि जो दिल को सुकून दे सकती है जो चीज, जब वो नहीं है कुछ नहीं होने वाला। इसलिए कि अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मईनुल क़ुलूब, सिर्फ ये खुदा का जिक्र है कि जिसके जरिए से इंसान का दिल मुतमईन होता है। लिहाजा आप देखें कि परेशानियां बढ़ती चली जा रही हैं और उसका कोई राय हल नहीं है, उसका कोई इलाज नहीं है, और जब हम इलाज करते हैं तो गलत इलाज करते हैं। हम ये समझते हैं कि ये मिसाल के तौर पर अगर थोड़ी सी बेचैनी है, थोड़ी सी बेसुकूनी है, तो हम सोचते हैं कि अपने स्टेटस को थोड़ा ऊपर ले जाएंगे तो सुकून मिलेगा। आज हमारा मसलन 10 लाख का बिजनेस है, इसको 20 लाख का पहुंचा देंगे सुकून मिलेगा, 20 लाख का है इसको 50 लाख का कर देंगे, 50 लाख का है इसको 1 करोड़ का, 1 करोड़ का है इसको 20 करोड़ का, जितना हम बढ़ाते चले जाएंगे उतना हमें सुकून मिलेगा। लेकिन इंसान देखता है जितना बिजनेस और जितना उसका पैसा बढ़ता चला जाता है उतना और इस्तराब, उतना और बेचैनी। नतीजा यह है कि कहीं पर भी इंसान को सुकून नहीं मिल रहा है। सुकून कहां मिलेगा, जहां इंसान ये सोच के बिजनेस करे कि मैं बिजनेस कर रहा हूं लेकिन मालिक जो कुछ भी है तेरा है, जो कुछ भी है तेरा है, तूने चूंकि कहा है कि अपने बाल बच्चों का अच्छी तरह से ख्याल रखो तो मैं इसलिए कर रहा हूं। लेकिन अगर कल ये बिजनेस तेरे रास्ते में हायल हो गया और रुकावट बन गया तो ये बिजनेस कोई बिजनेस नहीं है, क्योंकि मैंने तिजारत तेरे साथ की है, जो कुछ है वो तेरा है, जो कुछ दिया है वो तूने दिया है, जो कुछ जिंदगी है वो तेरी अमानत है। लिहाजा जब इस मंजिल पर इंसान पहुंचता है तो कहां पहुंचता है, उस मंजिल पर पहुंचता है कि सहराए करबला में
एक तरफ तो सब कुछ है, लश्कर है, जाओ हशम है, ताकत है, पैसा है, सब कुछ है, लेकिन सब कुछ होने के बाद भी बेचैनी में हुर करवटे बदल रहा है कि सब कुछ है लेकिन सुकून नहीं है, क्योंकि उसे मालूम है सुकून कहां है। सुकून वहां है जहां खुदा है। और नतीजा यह कि दुआ अरफा में इमाम हुसैन ने फरमाया, इलाही माजा वजदा मन फकदत, मेरे परवरदिगार उसने क्या पाया जिसने तुझे खो दिया, वह मल्लजी फकदा मन वजदक, और उसने क्या खोया जिसने तुझे पा लिया। हुसैन उस मंजिल पर है, कह रहे हैं हुसैन के पास कुछ नहीं मेरे परवरदिगार, लेकिन तू है, क्योंकि तू है लिहाजा हुसैन के पास सब कुछ है। और हुर ने वहां बताया कि मैं ये जा रहा हूं, जो हिजरत कर रहा हूं, हिजरत करने के जरिए से मेरा अमल ये बता रहा है कि पहचानो यहां मेरे पास सब कुछ था, सब कुछ छोड़ के जाकर ये मैं बता रहा हूं कि जो चीज नहीं थी वो सुकून था। अगर सुकून मिलेगा तो मकतबे हुसैनी में मिलेगा, सुकून मिलेगा तो मकतबे करबला में मिलेगा। सुकून वहां है जहां खुदा है, और जहां नहीं वहां इंसान कितनी जल्दी अपने आप को मसन खो देता है कि इंसान सोच नहीं सकता। आगे मूसवी एक आलम दीन है, उन्होंने एक तमसीली बड़ा अच्छा वाक़या नकल किया है अपनी किताब में कि किस तरह से इंसान अपने आप अपने वजूद को खोता है। मैंने आयत करीमा जो स्टार्टिंग में तिलावत की कि ला तकूनु कल्लज़ीना नसुल्लाह, उन लोगों की तरह ना हो जाना कि जिन्होंने खुदा को भुला दिया। फअंसाहुम अनफुसहुम, तो फिर जब उन्होंने खुदा को भुला दिया तो खुदा ने उनको भी भुला दिया। अगर खुदा किसी को भुला दे तो इससे बढ़कर कुछ नहीं है, खुदा किसी को भुला दे, चूंकि जो कुछ है वो उसी से है। तो वो वाकया नकल करते हैं कि जब इंसान सब कुछ भुला देता है और खुदा को भूल जाता है तो किस मंजिल पर पहुंचता है। कहते हैं कि एक पागल हाथी है, तवज्जो से इस मिसाल को सुनिएगा, एक पागल हाथी है जो एक इंसान के पीछे दौड़ रहा है पूरी तरह। पागल हाथी सूंड को अपनी हिलाता हुआ बुरी तरह एक इंसान के पीछे दौड़ रहा है, इंसान भाग रहा है, वो दौड़ा रहा है, ये भाग रहा है, भागते भागते उस मंजिल पर पहुंचा कि जहां पर इसने देखा कि अगर मैं कितना भी भागूंगा ये पागल हाथी है ये पहुंच जाएगा, और एक इसने पैर रखा और मेरा काम तमाम हो गया। और तो अच्छा है कि पैर रख दे फौरन काम तमाम हो जाए, अगर इसने सूर में पकड़ के उठा लिया तो ये गोल गोल घुमाएगा और पटकेगा फिर उठाएगा, ये अच्छा है कि पैर रख दे और मामला खत्म हो जाए। पागल हाथी दौड़ आ रहा है, ये भाग रहा है, इसने देखा एक कुआं है, फौरन कुएं में छलांग लगा दी। कुएं में तो हाथी जा नहीं सकता, इतना बड़ा होता है। कुएं में छलांग लगाई तो वहां पे एक झाड़ था, एक दरख्त था छोटा सा, वो उसके हाथ में आ गया, लटक गया उसमें, उस दरख्त में लटक गया। सोचा कि जान बच गई, ऊपर से झांक के देखा कि हाँ हाथी खड़ा हुआ सूंड हिला रहा है और पैर अपने यूं यूं करके पटक रहा है। हाँ ठीक है, थोड़ी देर पटकेगा, आधा घंटा एक घंटा, मैं तो लटका रहूँगा, वो तो थक के चला जाएगा तो मैं निकल आऊँगा। उसके बाद पकड़े नीचे देखा कुएं के अंदर, देखा एक अजदा मुँह खोले हुए। अब तो क्या कहानी होगी, आप सोचे आपके साथ अगर खुदा ना खास्ता ऐसा हो जाए, ऊपर हाथी है झाड़ में लटके हुए हैं, नीचे गजदा मुंह खोले हुए हैं, क्या करे इंसान। अब ये सोच रहा है कि ऊपर निकलना बेहतर है कि नीचे जाना बेहतर है, ऊपर जाऊंगा तो कुछ चांस है हाथी का पैर इधर उधर पड़ गया भाग जाऊंगा, लेकिन नीचे जाऊंगा तो सीधा अजदा है, ये तो छोड़ेगा नहीं। इसी टेंशन में है कि देखा अरे दो काले चूहे, दो चूहे, एक काला और एक सफेद, दो काले नहीं, एक काला और एक सफेद, दो चूहे वो जो दरख्त जिसपे वो लटका हुआ है झाड़ के ऊपर उसको काट रहे हैं। ये तो और बड़ा टेंशन हो गया। अब अगर ये चूहे इसको काट डालें और ये खत्म हो जाए तो खुद ब खुद इसको नीचे जाना है। अब सोच रहा है कि या अल्लाह ये क्या मुसीबत है, ऊपर पागल हाथी है, दो चूहे इसको काट रहे हैं, ये तो काट ही डालेंगे, भाई कितनी देर में इस पर लटका रहूँगा, आधा घंटे बाद कुछ देर बाद ये अच्छा हाथ इसके ऐसे पकड़ा हुआ चूहे को भगा भी नहीं सकता, वो तो अपना काट रहे हैं। अब इसको बड़ा टेंशन, इतने में इसने देखा कि एक शहद की मक्खी का छत्ता है, शहद की मक्खी का छत्ता है, उसमें मक्खियाँ सब गायब हैं, मक्खियाँ गई, खाली शहद है। अब जो उसने देखा तो
हिम्मत की, एक हाथ को पकड़े पकड़े एक हाथ से राजा उंगली की और शहद चाटा, थोड़ा चाटा अच्छा लगा, फिर दोबारा से, फिर अब देखा अब वो बड़ा छत्ता था उसमें से शहद खाने लगा। खाते खाते अब ये भूल गया कि ऊपर कौन है नीचे क्या है। अब ये शहद खाने में मस्त है, अब ये भूल गया ऊपर कोई हाथी भी है नीचे कोई अजदहा भी है। इंसान गौर करें, जो मिसाल दी है आगा मूसवी ने, कहते हैं कि ये जो पागल हाथी है दर हकीकत ये इंसान की मौत है जो इसको दौड़ा रही है। इंसान अपनी मौत से भाग रहा है लेकिन मौत एक ना एक दिन उसको आनी है। पागल हाथी की मिसाल एक मौत की है, मौत इसे दौड़ा रही है। नीचे जो जो कुएं में कूदा और झाड़ पे जो लटक गया, ये एक वक्त है, वक्त शबो रोज के गोया झाड़ में दरख्त में इसने अपने आप को लटका दिया है। और नीचे जो अजदहा है जो मुंह खोले हुए है, वो इंसान की है कब्र। कब्र भी बुला रही है कि तुम आओ, कब्र इंसान को पुकार रही है कि तुम आओ। ये जो सफेद और काले चूहे हैं ये हैं दिन और रात। दिन और रात मिलके इंसान की उम्र को काट रहे हैं, उम्र के दरख्त को कतर रहे हैं, काट रहे हैं। अब ऐसी मंजिल में ये जो शहद है ये है दुनिया। तो दुनिया में जब इंसान गर्क होता है तो ये मंजिल है कि वो भूल जाता है मौत भी है, वो भूल जाता है कोई अजदहा भी है, वो भूल जाता है कोई ऐसे चूहे भी हैं जो उसकी उम्र को काट रहे हैं, खत्म हो जाने वाली है ये, लेकिन वो शहद में मस्त है। ये कौन मस्त हो सकता है? वही मस्त हो सकता है कि खुदा जिसको अपने आप को भुला दे। यानी जरा भी इंसान अगर मुतवज्जे हो तो वो ऐसा नहीं करेगा। ये कौन कर सकता है? जिसको खुदा भुला दे। और खुदा कब भुलाएगा? ला तकूनु कल्लज़ीना नसुल्लाह, ऐसे लोगों की तरह ना हो जाना कि जो खुदा को भुला देते हैं। खुदा उनको अपने आप से भुला देता है जो खुदा को भुला देते हैं। एक सलावत पढ़े मोहम्मद और आले। ये इंसान की जिंदगी है कि जहां इंसान मुख्तलिफ परेशानियों में घिरा हुआ है और अपने आप को परेशानियों से निजात दिलाना चाहता है लेकिन उसको निजात नहीं मिल रही है। निजात क्यों मिलेगी, क्यों कर मिलेगी, कैसे मिलेगी? मेरी घड़ी इसमें काम नहीं कर रही है, माफ़ कीजिएगा। टाइम बताएंगे, हो गया, पूरा हो गया। अच्छा, एक सवाल और पढ़े मोहम्मद वाले। इंशाल्लाह उसके बाद वाले मरहले में कि इंसान को किस तरह की परेशानियां लाहक होती हैं, कितनी परेशानियां इंसान के वजूद के ऊपर तारी होती हैं और उसका फिर राय हल क्या है कि कैसे इंसान उन परेशानियों को, जब डिप्रेशन का शिकार होता है, जब इसके ऊपर स्ट्रेस हमला करता है, अपने आप को कैसे निकाले इन परेशानियों से, तो उसकी एक जो कुल्ली सूरत थी वो हमने बयान की कि खुदा से करीब हो जाए। लेकिन सवाल यह है कि खुदा से करीब हो तो फिर कैसे हो खुदा से करीब? इसलिए कि शैतान खुदा से करीब होने नहीं देता। खुदा से जब करीब होने नहीं देता तो अब इंसान खुदा से करीब कैसे हो? किस तरह से? आपने कह दिया ठीक है, बड़ी बहुत बड़ी बात है, और बड़ी बड़ी बात करने में कुछ नहीं है, बात करने बहुत आसान है। आपने कह दिया कि अल्लाह को अपने दिल में रखो, लेकिन रखा कैसे जाए अल्लाह? इसलिए कि दिल में पहले से कोई है, जब पहले से जो है वो निकलेगा नहीं तो अल्लाह कहाँ से आएगा? तो ये सब इन मसाइल को कैसे हल किया जाए? और फिर इंसान वो नज़र कैसे पैदा करे कि जहाँ पर इंसान को लगे कि ये चीज़ खुदा को पसंद है, इस चीज़ को खुदा चाहता है, तो फिर वो वही काम करे जो खुदा चाहता है और बुराइयों से रुके। यहाँ पर माह मुबारक रमज़ान की जो आज की दुआ है, 11वें रोज़े की दुआ, उसको पढ़ के आपकी ज़हमत तमाम कर रहा हूँ। आज के दिन की जो दुआ है माह मुबारक रमज़ान में, इंसान अगर इसको देखे और इस पर अमल करे, यकीनन ये दुआ एक दर्स है हमारे लिए कि किस तरह से खुदा को हम करीब कर सकते हैं। फरमाते हैं मासूम, अल्लाहुम्मा हब्बिब इलैया फीहिल एहसान व करह इलैया फीहिल फुसूक वल इसयान व हर्रम अलैया फीहिस सख्त वन नीरान बिऔनिका या गियासल मुस्तगीसीन। फरमाते हैं परवरदिगार, हब्बिब इलैया फीहिल एहसान। कभी कभी इंसान अच्छाई करता है लेकिन उसकी नज़र में उस अच्छाई की बहुत बड़ी कीमत नहीं होती। मिसाल के तौर पर हम बैठे हुए हैं, मसलन एक शख्स आता है, आने के बाद सवाल करता है अपने किसी काम में। मिसाल के तौर पर अगर कोई हिसाब किताब कर रहे हैं तो कैलकुलेटर भी चल रहा है, कुछ पैसा जेब से निकाला और उसको दे दिया, सोचा भी नहीं कि क्या किया।
कोई ज्यादा हमने अहमियत नहीं दी उसको। या मिसाल के तौर पर किसी ने आके हमसे कहा कि फलां जगह एक मस्जिद की तामीर होना है, उसकी ज़रूरत है, उसकी अहमियत है, हमने कहा कि चलो बाद में आना। मिसाल के तौर पर कोई एक शख्स अपनी ज़रूरत अपनी हाजत लेके आया, कोई यतीम हमारे सामने आया और हमसे कुछ मुतालबा किया, हमने कहा कि बाद में आना। माह मुबारक रमज़ान में ये दुआ है परवरदिगार से कि परवरदिगार जो चीज़ें अच्छी हैं उनकी अच्छाइयों को हमारे सामने वाजे कर दे। कभी कभी ऐसा होता है कि कोई अच्छी चीज़ हमारे सामने वाजे नहीं होती है लेकिन बाद में पता चलता है। मिसाल के तौर पर दो स्कूल हैं, एक स्कूल ऐसा है कि जिसमें सारा सिलेबस मसलन क्रिश्चियन लोगों का है तो सारा सिलेबस शुरू से लेकर आखिर तक सब ईसाइत के रंग में ढला हुआ है। एक स्कूल ऐसा है जो लिबरल है, मसलन एक जगह दीन है लेकिन गलत तहरीफ शुदा दीन है, एक तरफ मसलन सेकुलरिज्म और लिबरलिज्म के महवर के ऊपर उसके दायरे में तालीम दी जा रही है। अब इंसान सोचता है इस स्कूल में अपने बच्चे को डाले के ईसाई वाले मसलन स्कूल में डाले, मसलन किसी जाके मशवरा करता है, कहता है कि चलो, या खुदा से मसलन इस्तखारा देखता है, इस्तखारा आता है कि ईसाइयत वाले में डाल दो, लिबरल वाले में मत डालो। और उसके बाद देखता है इंसान कि इसके अंदर एक मजहब से लगाव पैदा हुआ और जितना जितना इसने पढ़ा अपने मजहब से दूर नहीं हुआ, अपने मजहब से दूर नहीं हुआ। लेकिन ये अच्छाई कब पता चलती है? 20-22-25 साल बाद, जब वो अपने मजहब पर पाबंदी से है तब पता चलती है कि इसमें इतनी अच्छाई थी। तो पहले कैसे अच्छाई का पता चले जब वो चीज़ शुरू नहीं हुई है? अभी तो नतीजा आपके सामने आ गया ना, तो आप कह रहे हैं कि काश मैंने उसमें नहीं डाला होता, लिबरल स्कूल में, अच्छा कि मैंने नहीं डाला, अगर उसमें डाल देता तो कितना खतरनाक हो गया होता। अब देखो इसमें डाला, एक अच्छाई, सिर्फ मिसाल है, लेकिन ये मिसाल हमें ये बता रही है कि इस काम की अच्छाई हमारे सामने कब वाजे हो रही है, कि जब उसका रिजल्ट हमारे सामने आ रहा है। लेकिन रिजल्ट आने से पहले अच्छाई अगर सामने आ जाए तो कितनी अच्छी चीज़ है। फरमाते हैं अल्लाहुम्म हब्बिब इलैया फीहिल एहसान, परवरदिगार मेरे नज़दीक जो चीज़ें अच्छी हैं उनके ऊपर से पर्दा उठा दे, उनको और वाजे कर दे। माह मुबारक रमज़ान की दुआ। वकर्रह इलैया फीहिल फुसूक, कभी कभी इंसान बुराइयों को नहीं समझता, बुराई नहीं समझता कि ये बुराई है, किसी चीज़ को अंजाम दे देता है, नहीं समझता कि कितनी बड़ी वो बुराई कर रहा है। मसलन एक मंजिल पर आने के बाद उसका बेटा उससे कहता है कि मसलन मुझे एक ऐसी जॉब करना है या ऐसे तालीमी मरहले में हूँ कि इतने पैसे की ज़रूरत है, इंसान को उसकी अहमियत का अंदाज़ा नहीं होता है, लिहाजा उसके साथ कोई सही सलूक नहीं करता है, मसलन उसको वो पैसे नहीं देता है। नतीजा ये होता है कि उसका बेटा गलत सोबत में पड़ जाता है। अब ये बुराई है ना, लेकिन कब पता चलती है? जब बेटा गलत गैदरिंग में पड़ जाता है तब। लेकिन दुआ यह है कि परवरदिगार अच्छाई को अच्छाई के तौर पर मेरे सामने पेश कर दे, जो बुराइयां हैं उनसे पर्दा हटा दे, ये वो मंजिल है। फिर कहते हैं कि परवरदिगार मेरे ऊपर जहन्नम की आग को हराम कर दे। ये माह मुबारक रमजान में 11वें रोजे की दुआ कि परवरदिगार नेकी नेकी है लेकिन नेकी को मेरे नजदीक महबूब बना दे, बुराई बुराई है लेकिन बुराई को मेरे नजदीक और बुरा कर दे ताकि मैं उसकी तरफ ना जाऊं, नेकी को अच्छा बना दे ताकि उसकी तरफ जाऊं। ये वो मंजिल है कि जिस पर इंसान अगर पहुंच जाए और वो निगाह पैदा कर ले, वो नजर पैदा कर ले जो इलाही नजर है, तो इंसान उस रास्ते की तरफ बढ़ेगा जो अच्छाइयों का रास्ता है और उस रास्ते से रुकेगा कि जो बुराइयों का रास्ता है। नतीजा ये होगा कि खुद ब खुद जो टेंशन जो परेशानी होती है इंसान अपने आप से दूर करता चला जाएगा। एक सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले। सवाल का सिलसिला शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को मौलाना साहब का तारुफ दूँ। आपका नाम नजीबुल हसन जैनी है और आप मौलाना अनीसुल हसन के फर्जंद हैं जो खोजा मस्जिद में पेश इमाम हैं, और आपके बारे में कहा जाता है कि आप होजे इल्मिया कुल्म के एक होनहार स्टूडेंट रहे हैं। और सवालों से लेकर हमारा पहला ऐसे कुछ काफ़ी सवाल आए हैं तो देखते कितने पूरे कर सकते हैं। पहला सवाल है कि इंसान को मुश्किलों से कभी निजात मिल सकती है? मैंने इसके लिए आपके सामने दो आइडियोलॉजी और दो नज़रिए। जी, मुश्किलों से कभी निजात नहीं मिलती, क्यों? हाँ, नहीं मिलती इसलिए कि दुनिया का दो तसव्वुर है, उसके सामने कोई मुश्किल नहीं है जो दुनिया को आखिरत की खेती समझता है, तो वो सोचता है कि ये आखिरत की खेती है। उसको जो रिज़ल्ट मिलता है मसलन, उससे कहा गया अपने बच्चों की तरबियत का सही इंतज़ाम करो, उनकी परवरिश का सही इंतज़ाम करो,
वो सही इंतज़ाम करता है, लेकिन टेंशन कब पैदा होता है? जब उसने अपने बच्चों की परवरिश का सही इंतज़ाम किया हो लेकिन बच्चे सही न निकलें, तरबियत का तालीम का सही इंतज़ाम किया हो लेकिन बच्चे बिगड़ जाएं, तब टेंशन पैदा होता है। तो एक रास्ता यह है कि जो कुछ भी है वो दुनिया है। जब इंसान ये समझता है जो कुछ भी है वो यही दुनिया है और बाद में कोई दुनिया नहीं है, तो अब किसी रिजल्ट का, किसी आने वाले नतीजे की जब उसको कोई उम्मीद नहीं रहती है तब टेंशन पैदा होता है। लेकिन यहाँ पे सब्र होता है कि मैंने तो अपनी कोशिश की, खुदाया खुदा के सामने मैं जवाब दे सकता हूँ कि अपने बच्चों को अच्छे से अच्छा मैंने मसलन अच्छे से अच्छे स्कूल में, अच्छे से अच्छे कॉलेज में मैंने भेजा। अब मसलन अगर ये नालायक निकल गए तो मेरा इस मेरी क्या गलती है इसमें? जो कुछ मैं कर सकता था मैंने किया। अब जो मैंने अपने बच्चों के लिए बोया था, जब उनसे इन्होंने कोई फ़ायदा नहीं उठाया, तो इस दुनिया की जो खेती मैंने लगाई है आखिरत में मुझे तो वो मिलना ही मिलना है, मुझे मेरी कोशिशों का सिला मिलेगा। और मेरे बच्चों से पूछा जाएगा कि तुम्हारे बाप ने, तुम्हारे घर वालों ने जो तुम्हारे लिए किया था तुमने उसका क्यों नहीं ख्याल रखा? अब सवाल उससे होगा। तो जब दुनिया को हम आखिरत की खेती समझेंगे तो टेंशन नहीं होगा, परेशानी नहीं होगी। लेकिन परेशानी कभी ख़त्म उस वक्त नहीं होगी जब एक दुनिया को हम समंदर समझें। और जब समंदर समझेंगे तो पानी पीते जाएंगे, प्यास लगती जाएगी, इंसान मर जाएगा लेकिन प्यास नहीं बुझने वाली है। अक्सर दूसरा सवाल, अक्सर कुछ लोग बाबा के पास जाते हैं और उनका ये कहना है, उनको ये लगता है कि सुकून मिल गया, क्या ये वाकई सुकून है? और अगर नहीं तो ऐसा क्यों लगता है? आप देखें कि आज जो है न्यूज़ में भी आप सत्य साईं बाबा को देखा होगा कि किस किस तरह से बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े स्टार्स, बड़े बड़े ऐसे खिलाड़ी के जो हमारे लिए जवान नस्ल के लिए एक रोल मॉडल है मसलन, वो लोग जाते हैं उसके पास। अब मसला ये है कि खुद देखें, हम अगर आज की दुनिया में देखें, आज जो इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया है हमें बताता है कि ये ढकोसलेबाजी के अलावा कुछ नहीं है, इसकी कोई हकीकत नहीं है। इंसान जाता है बेचैनी में, इंसान जाता है बेचैनी में कि बेचैनी में हम जा रहे हैं ताकि हमारा एक सही इलाज हो और हमें सुकून मिले। आज ये जो जितने हमने नाम लिए, गोया सुकून की इंडस्ट्री है, गोया एक तरह से एक पूरी इंडस्ट्री है जहाँ पे सुकून बट रहा है। हर एक बेचैन आदमी, जो जितना बेचैन जिसकी आत्मा है वो उतना बड़ा सुकून देने के लिए तैयार है। लेकिन मसला ये है कि अगर ये सुकून हो सकता तो खुद ये अपने लिए क्यों नहीं सुकून तलाश कर सके? आज देखें उन लोग की अपनी क्या हालत है, किस मंजिल पर है वो। ये एक मसला ये है कि परवरदिगार ने इंसान की फितरत के अंदर जो प्यास रखी है उसके दो तरीके हैं उसके जवाब देने के। फितरत परवरदिगार ने इंसान के अंदर रखी। अब फितरत में मसलन प्यास लगती है, तो एक प्यास का तरीका यह है कि एक गिलास पानी लाके आपने दे दिया, इंसान ने पानी पी लिया, प्यास बुझ गई। एक मरतबा प्यास लगी तो आपने, मिसाल के तौर पर रेत है, शराब है समंदर के किनारे जो होती है, उसकी तरफ इशारा किया कि ये पानी है पी लो, या मसलन रेत भर दी गिलास में, दूर से वो पानी दिख रहा है, तो इंसान एक मिनट के लिए उसकी तरफ जाएगा लेकिन जब देखेगा कि ये शराब है तो छोड़ देगा। तो बिल्कुल ऐसा ही है, जितने लोग इन बाबाओं के पास, साईं बाबा के पास जाते हैं अपने सुकून के लिए, या साईं बाबा तो छोड़ें, हमारे यहाँ जो आज दुआ तावीज़ गंडा ये वो इन सब के जो बाबा हैं, मसला ये है कि जब आप कुरान जो शिफा है, कुरान जिसके लिए खुदावंद करीम ने फरमाया कि कुरान करीम शिफा है मोमिनीन के लिए, वला यजीदुज़्ज़ालिमीन इल्ला खसारा, कुरान करीम शिफा है मोमिनीन के लिए, ज़ालिमीन के लिए खसारा है। जब इस कुरान को हम छोड़ देते हैं, और जो कुरान पढ़ने के लिए आया है और इस बात के लिए आया कि पढ़ो, पढ़ के कुरान को समझो और कुरान की रोशनी में ज़िंदगी को आगे बढ़ाओ, हम उस कुरान को बंद कर देते हैं, एक मरतबा भी उस कुरान को देखते नहीं, उसकी आयात को घोल के पीते हैं। तो कुरान अगर घोल के पिलाने के लिए आया होता तो सबसे पहले परवरदिगार ने एक जान दिया होता कि पैगंबर इसको पी लो, और पीने के बाद जो भी आए उसको कुरान की तालीम देने की जरूरत नहीं है, एक गिलास में पानी भरो, उस पर पढ़ के फूको और उसको पिला दो, फिर कुरान के सारे मारे सारी तालीमात उसके वजूद में उतर जाएंगे। ऐसा नहीं किया पैगंबर ने। मसला यह है कि परवरदिगार एक चीज देना चाहता है, कुछ देना चाहता है। जब परवरदिगार कुछ देना चाहता है तो आसानियों में मयसर नहीं है, तुम्हें भी कुछ करना पड़ेगा। एक इंसान तालीम के मैदान में आगे बढ़ना चाहता है, क्वालिफाइड होना चाहता है, ऐसा इंसान बनना चाहता है कि जिसको लोग सराहें,
तो उसके लिए ऐसा नहीं है कि वो अपनी बुक्स को एक तरफ रख दे और हाँ ठीक है इधर उधर मटर गश्ती करे, उसके बाद एग्जाम का टाइम आए तो दोस्तों से कहे नोट्स दे दो मैं पढ़ के ऐसे इम्तहान निकल जाऊंगा, नहीं हो सकता है। मेहनत करना पड़ेगी, देखना पड़ेगा, कम से कम जो बुक है उसको उठा के देखो तो सही। तो परेशानी बढ़ती इसलिए जाएगी कि परवरदिगार की एक तो नाशुक्री है, जो परवरदिगार ने तुम्हें जो किताब दी तो तुम्हारी हिदायत के लिए आई, तुमने उसकी नाशुक्री की कि जो हिदायत के लिए किताब आना थी उसको मुर्दों की हिदायत की किताब बना दिया। अब कब्र पे कुरान को पढ़ा जा रहा है, अगर जिंदों पे पढ़ा गया होता तो ना जाने ये कुरान क्या करता। एक सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आलम इस्लाम की मुश्किलात क्या क्या हो सकती हैं, आज की दुनिया में इसकी मिसाल क्या हो सकती है? आलम इस्लाम जिन मुश्किलात में दो चार है पूरा इस्लामिक वर्ल्ड, सबसे बड़ी उसके लिए अगर देखा जाए, अल्लामा इकबाल ने मुख्तलिफ जगहों पर इसका इशारा किया है कि इनके पास सब कुछ है, तेल की दौलत है, सोने के ज़खायर हैं, और इसको तो खुद ब्लैक गोल्ड कहते हैं, तेल बहुत बड़ा सरमाया है आलम इस्लाम के पास है, जो कुदरती ज़खायर हैं वो सब कुछ आलम इस्लाम के पास हैं, लेकिन जो चीज़ नहीं है वो खुद एतमादी, वो खुद ही कि इंसान के पास जब खुद ही ना हो, इंसान जब अपने आप को भूल जाए तो खुद ही नहीं होती तो इंसान एक कागज़ के टुकड़े की तरह हो जाता है, इधर से लात मारी उधर, उधर से लात मारी इधर, हवा चली तो उधर, हवा चली तो इधर। तो आज आलम इस्लाम की जो सूरत हाल है वो ऐसे ही है, लेकिन जहाँ खुद ही है, जहाँ एक इस्लाम को, सच्चे इस्लाम को समझा गया है, जाना गया है, वहाँ UNO में जाके वही खुदी के साथ में इंसान बोलता है और सबको ललकार के कहता है कि तुम क्या समझते हो कि लिबरलिज्म और सेकुलरिज्म दुनिया का हल है, दुनिया का हल नहीं है। और फिर आगे जवाद आमली जैसा इंसान जाता है, जब तो 2-3-4-5 मिनट का वक्त दिया गया था, जब दीन की आइडियोलॉजी को पेश करते हैं, जब अपनी खुदी को पेश करते हैं, तो अब उनसे कहा जाता है कि आप अपने वक्त को बढ़ाएं, यहां तक कि 1.5 घंटा, 2 घंटा, 3 घंटा प्यासी दुनिया सवाल कर रही है और ये एक इस्लामी स्कॉलर जवाब दे रहा है। इससे पता चलता है कि जहां इंसान उस मंजिल पर है, अगर कि जहां इंसान ने अपनी खुदी को समझा, खुद एतमादी, तवक्कुल परवरदिगार के ऊपर, अपने ऊपर भरोसा, अपनी तालीमात के ऊपर पूरा यकीन, अपनी आइडियोलॉजी के ऊपर पूरा यकीन कि खुदा है तो बस खुदा है, खुदा के अलावा कुछ नहीं है, जब ये मंजिल होती है, जब ये मंजिल होती है, तो इंसान उस दर्जे पर पहुंचता है कि अगर इमाम खुमैनी से कहा जाता है कि प्लेन में है अभी ये, प्लेन को उड़ा दिया जाएगा या कुछ और हो जाएगा, तो क्या है, इमाम खुमैनी कहते हैं मुझे इससे परवाह नहीं है इसकी, इसलिए कि मुझे नतीजे की फिक्र नहीं है, मैं अपने जिम्मेदारी को अदा कर रहा हूं। तो जहां अपनी जिम्मेदारियों को अदा किया जाता है वहां प्रॉब्लम्स भी नहीं आती हैं, वहां इंसान अपनी जिम्मेदारी को अदा कर रहा है। जब जिम्मेदारी को अदा करता है, सारी दुनिया मिलकर अगर बैन करती है, पाबंदियां लगाती है, तो सारी पाबंदियां एक तरफ, लेकिन आज एक मुल्क है जो दुनिया में अपने आप को मनवा रहा है, और सिर्फ एक मुल्क की बात नहीं, आज मर्जियत है। आप देखें कि मैं ईरान की मिसाल नहीं, ईरान की मिसाल तो बहुत दूर है, आप इराक को देखें कि जहां इतनी खुरेजी, इतना फसाद, सब कुछ, लेकिन एक मर्जियत है, एक आगत आयतुल्ला सिस्तानी है, एक मंजिल है कि दसियों बार, पचासियों बार अमरीका का सफीर आता है, अमरीका के मुख्तलिफ अफराद आते हैं, मिलने की बात करते हैं, जब नहीं देना होता है वक्त कहते हैं हमें वक्त नहीं देना है, नहीं चाहिए, खुद एतमादी है। जहां पर खुद एतमादी है तो नहीं देखते कि सुपर पावर का मसलन ये नुमाइंदा है हमारे पास आ रहा है, लेकिन जिस तरह से मसलियत वो मर्जियत समझती है, नूर इलाही की रोशनी में देखती है। आज पूरी, पूरा इराक का ये सिस्टम और ये निज़ाम बता रहा है जहां कितनी कबायली जंगें हैं, कितना फसाद, कितनी खुरेजी, दिलों में कितना कीना, नफरत, हसद, बुग्ज, सब कुछ होने के बाद एक मुक्तदा सदर को मसलन पकड़ने के लिए जो बुश ने कहा था कि हम इसको नहीं छोड़ेंगे, तो आज क्यों नहीं, क्यों नहीं पकड़ा तुमने उसको? मालूम है कि जहां मकतब तशय्यो और जहां पर हुसैनी मिजाज होता है, जहां करबलाई मिजाज होता है, तो अफराद बदल जाते हैं, नाम बदल जाते हैं, लेकिन सबका मिजाज एक होता है, सब ये कहते हैं कि हम यजीद की बयत नहीं कर सकते, चाहे वो कोई भी हो, किसी भी जमाने में हो, हर एक का कहना यही है कि हम यजीद की बयत नहीं कर सकते। अब फर्क इसमें हो जाता है कि कहीं इंसान मुसालहत करता है अपने इल्म की रोशनी में, तो सामने वाले इंसान को लगता है कि इसने कंप्रोमाइज कर लिया है, वो कंप्रोमाइज नहीं है। आज अगर कोई ये सोचता है कि अगर सिस्तानी ने मसलन कंप्रोमाइज किया हुआ है, लेकिन दूसरी जगहों पर ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, हर एक की तकलीफ अलग अलग है,
अजीजों, चूंकि बात बढ़ती चली जा रही है, इसको समेटते हुए आलम इस्लाम की जो एक बड़ी मुश्किल है वो है खुदी का खो देना, अपने तशख्खुस, अपने विकार को ख़त्म कर देना। जहाँ जहाँ अपना विकार नहीं होगा, अपना तशख्खुस नहीं होगा, वहाँ जिल्लत होगी, वहाँ बर्बादी होगी। आलम इस्लाम के लिए सिर्फ एक रास्ता है, अपने आप को मनवाने का, अपनी इज्जत का, अपनी आबरू का, और वो है करबला। और आप देखें कहाँ किस तरह से जिल्लत मिली सकीफा को और किस तरह से इज्जत और विकार मिला करबला को। करबला के मकतब में पढ़ने वाले तालिबे इल्मों ने भी जंग की और सकीफा के मकतब में पढ़ने वाले लोगों ने भी जंग की, लेकिन उनकी जंग का यह आलम था कि तोरा बोरा की पहाड़ी से कभी भागे, जैसे उहद की पहाड़ी से भागे थे, आज वहां से गायब। और किस तरह जिल्लत के आलम में सद्दाम को उठाया गया, किस तरह जिल्लत के साथ उसामा बिन लादेन को मारा गया, सब आपके पेश नजर है। लेकिन जहां इज्जत थी वहां लबनान में किस तरह से जौलान की पहाड़ियों से हिजबुल्ला ने भगाया उन लोगों को जो यहूदी थे, कि बताया कि कल हमारे जद अली ने खैबर में यहूदियों को पसपा किया था और खैबर फतह करके बताया था कि खैबर वही फतह कर सकता है जिसके दिल में कुरान मौजूद हो। आज हसन नसरुल्ला जौलान की पहाड़ियों से इन यहूदियों को भगा के बता रहा है, क्योंकि वो हैदरी कारनामा था, ये हैदर के बेटे का कारनामा है। हम खुदा से दुआ करेंगे कि हमको मकसद हुसैन समझने की तौफीक दे। और आप लोगों की जानकारी के लिए कि आगा का दर्स का ये सिलसिला और चार दिन चलेगा, तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में शिरकत करें और इस इल्म का फ़ायदा उठाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।